दूल्हा वर्सेस आशिक। एक लड़की की शादी हो रही होती है और वह टेंट में बैठी होती है। उसका आशिक टेंट के पीछे इशारे से बुलाता है, फिर खुद आकर उसको उठाकर ले जाने की कोशिश करता है, लेकिन और सब घर वाले देख लेते हैं और उसकी धुलाई कर देते हैं और ले जाकर बाहर घूरे पर डाल देते हैं। दूल्हा साइकिल से आता है और सीधे टेंट में जाकर घुस जाता है और गिर जाता है। फिर उठकर दूल्हे की भौंडी होने लगती है। अचानक बीच में बहुत तेज भागता है और घर वाले भी उसके पीछे भागते हैं। दूल्हा जाकर नदी में लैट्रिन करने लगता है, फिर वहां से आता है। पंडित जयमाला देकर दोनों की शादी करवाते हैं। दूल्हा दुल्हन को लेकर जाता है, साइकिल पर बैठकर पीछे बैठने को कहता है। तब तक आशिक मोटरसाइकिल लेकर आ जाता है और दुल्हन आशिक की मोटरसाइकिल पर बैठकर हुर्र हो जाती है। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।